क्या साउंड है Z900 की बॉस। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू चैनल। कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब ठीक हो गए, मैं भी ठीक हूँ। आज है संडे और संडे को हम करते हैं राइड। वेदर देखा, उसमें दिखा रही है बारिश। फिर भी यार कितने दिनों से ब्लॉग नहीं हुआ था, तो मैंने सोचा चलो राइड पे निकलते हैं, ब्लॉग बनाते हैं। तो गाइस आज हमारे साथ है साई भैया विथ Z900, उनकी Z900 है। Z900 ये नेकेड सेगमेंट में सबसे बेस्ट है, उसके सेगमेंट में सबसे बेस्ट है नेकेड स्पोर्ट बाइक में। यहाँ पे तो शायद अभी बारिश गिरी है ऐसा लग रहा है। तो मैं और तरुण भाई निकले हैं राइड पे, वो उनकी Z900 पे और अपने वैनम पे zx10r। तो जस्ट ब्रेकफास्ट किया और अभी निकल रहे हैं घर की तरफ। आगे का शूट मैंने किया बट कैमरे का एंगल हिल गया था, तो आई डोंट नो अभी कैसा आया होगा, वो घर पे जाके देखना पड़ेगा।
शाम को फिर से प्लान है छोटी सी राइड करने का। देखते हैं क्या प्लान बनता है। अगर बारिश नहीं गिरी तो हम 100% राइड का प्लान करेंगे। शाम को राइड प्लान करेंगे। ये आप देख सकते हो गाइस, Z900 में पीछे की टेल लाइट जो है वो भी Z शेप में है। आपको Z दिख रहा होगा, देखो। That's a symbol of the Z series। आई गेस zx2 में भी इस तरह की टेल लाइट आती है और Z1000 में भी इस तरह की टेल लाइट आती है। काफ़ी मस्कुलर लुक है बाइक का। हमारे एक सब्सक्राइबर ने पूछा था हमको कि Z900 का एक ब्लॉग बनाइए। सो ये ब्लॉग उन लोगों के लिए है जिनको Z900 देखना था। बारिश के छींटे गिरने शुरू हो गए हैं। बहुत ज़्यादा अगर बारिश गिरेगी तो मुझे कैमरा बंद करना पड़ेगा। फर्स्ट टाइम मैं एक्शन कैमरास लेके निकला हूँ बारिश में। बारिश यानी इतनी ज़्यादा बारिश नहीं है, थोड़े बहुत छींटे गिर रहे हैं। सो ये मेरा पहला एक्सपीरियंस है। बस एक बार खाली घर पहुंच जाए। मुझे मेरा एक्शन कैमरा जो है वो घुमाना नहीं है। मुझे मेरा एक्शन कैमरा ख़राब नहीं करना है पानी से। एक बार मैं घर पे पहुंच जाऊँ, उसके बाद बारिश चालू होनी चाहिए खाली बस। चलो तो मैं शाम को फिर अपडेट देता हूँ। सो गाइज आई एम अबाउट टू रिच और बारिश भी शुरू हो गई है। सो गाइज व्लॉग को मैं करता हूँ यहाँ पे एंड। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय। प्लीज़ गाइज सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक माई वीडियोज़, शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। सो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय।